तो भाई कपड़े वपड़े धोने का जुगाड़ लेके आ चुके हैं। जिसको कपड़े धुलवाने हो तो अपने पास सामान आ चुका है कपड़े धोने का। धुलवाने हो आप धो भी सकते हो, धुलवा भी सकते हो। कांटेक्ट कर लेना कपड़े धुलवाने के लिए, कपड़े भी धोते हैं हम। लेकिन प्रोडक्ट एक नंबर होने वाला है भाई साहब। बाल्टी होने वाली है एक नंबर बाल्टी कपड़े धोने के लिए। भाई बाल्टी तो चाहिएगी कपड़े धोने के लिए, नहीं चाहिएगी। बाकी पहले देखते हैं कैसी है। सो हे गाइस, वेलकम बैक। भाई आज हम जिस चीज़ की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं भाई वो पोर्टेबल होने वाली है बहुत चीज़। आप इसको कहीं भी ले जाके कपड़े वपड़े धो सकते हो और मज़ेदार चीज़ है वो। क्योंकि कपड़े धोना आप क्या होता है, कहीं ट्रैवल पे जाते हैं कपड़े वगैरह धोने का या छोटे मोटे आइटम्स धोने के लिए जो है हम पूरा लॉन्ड्री में तो दे नहीं सकते और हर जगह लॉन्ड्री अवेलेबल भी नहीं होती। तो हम आज एक ऐसी चीज़ की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जो आप कहीं भी लेके जाओगे और कहीं भी आप मिनटों में कपड़े धो सकते हो। अपने जो टॉवल्स हो गए, आपके जो अंडरगारमेंट्स हो गए, प्लस आपका जो हैंकी वगैरह हो गए, मतलब जो आपका ट्रैवलिंग के टाइम पर जो चीज़ें होती है धोने वाली, वो सब चीज़ें आप धो सकते हो। बात करने वाले हैं हम पोर्टेबल वॉशिंग मशीन। एक बकेट जो आपका पूरा वॉशिंग मशीन का सारा काम कर दे। ये प्रोडक्ट कुछ ऐसा होने वाला है। तो पहले आज हम बेसिकली डब्बा खोलेंगे, नेक्स्ट वीडियोस की रिव्यू वीडियो होगी। आज हम सिर्फ ये दिखाने वाले हैं इसमें क्या क्या आपको चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। ओ भाई साहब, तो लो जी लो, लेके आ चुके हैं हम पोर्टेबल वॉशिंग मशीन, फोल्डिंग वॉशिंग मशीन, कुछ भी कह लो, लेकिन है ये वॉशिंग मशीन। काम ये वॉशिंग मशीन का करती है। क्यों ये करती है आज हम मैं बताने वाला हूँ आपको, और क्या क्या इसके अंदर होने वाला है सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। डब्बा तो वैसे ही खुल गया है। बेसिकली आपको डब्बे के ऊपर जो है मैक्स टॉप की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। फोल्डिंग वॉशिंग मशीन, इसमें कुछ ऐसा आपको वॉशिंग मशीन देखने को मिल जाएगी। बैक्टीरिया लेस, एंटी बैक्टीरियल, मतलब ये कुछ क्वालिटी वगैरह दे रखी है। एलिमिनेट बैक्टीरिया और फोल्डिंग स्टोरेज, मतलब फोल्डिंग है तो फोल्डिंग ही बोलेंगे। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो ये 1.5 किलो की वॉशिंग मशीन है। मतलब ये 1.26 ऑफ इसका प्रोडक्ट का वेट है। ग्रॉस वेट 1.49 मान लो। 1.5 किलो की मशीन है। 300 mAh का, मतलब 3000 mAh का आउटपुट देखने को मिल जाएगा। 1 की ऑपरेशन है, एक बटन दबाओगे चालू हो जाएगी। प्राइवेट हाइजीन फोल्डिंग एंड, मतलब ये एक बेसिकली प्राइवेटली, मतलब आप ट्रैवल के लिए लेके जा सकते हो। इधर भी यही लिखा हुआ है, बैक टॉप में भी यही सेम है। अब बाकी डब्बा खोलते हैं क्या क्या देखने को मिलता है। चार्जर देखने को मिल जाता है, चार्जर नहीं सॉरी लगाने वाला। ये पाइप है, या आउटलेट का पाइप है, इसको मैं वापसी इसी के अंदर डाल देता हूँ। और अब मेन इस पे आते हैं प्रोडक्ट पे। तो ये कुछ प्रोडक्ट होने वाला है भाई, और इसके साथ के थोड़े बहुत अटैचमेंट है। ये कुछ इसके अटैचमेंट दे रखे हैं। मैनुअल नहीं देखी, मिसिंग होगी भाई, लेकिन होगी ज़रूर। मैनुअल नहीं है, इसके अंदर है। ये रही मैनुअल भाई। तो ये कुछ इसकी मैनुअल है, समझ आ जाएगा भाई। इसे फेंकना वेंकना मत, क्योंकि काम की चीज़ है। इसको नहीं समझोगे तो कैसे समझोगे। तो ये कुछ ऐसा कुछ दे रखा है इसमें। ड्रेन बास्केट दे रखी है। ड्रेन ऑफ करके इसको बास्केट, ये ड्रेन बास्केट है बेसिकली। इसको लगाओगे तो ड्रेन बास्केट बन जाएगी। और इसमें ऐसे लगाना है, मतलब अटैचमेंट है एक बेसिकली। ड्रेन बास्केट के लिए अटैचमेंट दे रखा है। इसके अंदर इसको फंसाना पड़ेगा, तो आप कर लेना। मैं इतना लंबा चौड़ा नहीं दिखा रहा कि कैसे करना है क्या करना है। मैं बस ये दिखा रहा हूँ कि ये बेसिकली पोर्टेबल होने वाली है। इसके नीचे जो है प्रोडक्ट की क्वालिटी देखिए, प्लास्टिक की बनी हुई है, प्लास्टिक क्वालिटी का प्रोडक्ट होने वाला है। ये आपका आउटलेट का पाइप है, यहाँ से आउटलेट जाता है। अगर आपको आउटलेट नहीं करना तो ये इसको सील कर देना बस। और यहाँ पर ये जो है इसका अडॉप्टर लगता है, सॉकेट लगता है। और मैं इसको ऐसे अगर इसको खोलूँ, ये बेसिकली फोल्डिंग वाली है ना। ये देखो भाई खुल रही है, ये देखो भाई। तो इतना कुछ इसमें जगह आ जाती है, मतलब आप बढ़िया इसको कर सकते हो। सामान सुमून वगैरह ट्रैवल वगैरह के लिए बहुत बढ़िया होने वाली है। और इसके अंदर हैंडल भी देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको जैसे उठाना है तो ये हैंडल है, आप इसको उठा भी सकते हो। बाकी प्लग एंड प्ले है। अच्छा, बटन दे रखे हैं यहाँ पर, कैसे ये दे रखा है स्विच। ये बेसिकली टच वाले होने वाले हैं, मतलब आप इसको टच करोगे तो ये ऑपरेट होंगे। डिहाइड्रेशन, मतलब ये 4 मिनट चलेगा। वॉश करोगे 10 मिनट का वॉश है, 5 मिनट का भी टाइमर है इसके अंदर। और इजी है, एक बटन दबाओगे चालू हो जाएगा, एक बटन दबाओगे बंद हो जाएगा। बाकी चारों तरफ ये है। और ये जो क्वालिटी है, ये रबड़ है बेसिकली। अच्छी क्वालिटी का रबड़ है, ऐसा नहीं है हल्की क्वालिटी का, अच्छी क्वालिटी का रबड़ है। अब इसको हम वापसी फोल्ड कर देते हैं। ये ऐसे वापसी फोल्ड हो जाती है, मतलब इजी है, हैंडी है और बढ़िया है। प्रोडक्ट बढ़िया है। और अटैचमेंट से रखे हैं बस।
यही कुछ होने वाला है इनके साथ में। तो बेसिकली ये सब चीज़ें होने वाली हैं। एक पोर्टेबल वॉशिंग मशीन, मतलब ये एक वॉशिंग मशीन ही हो गई बट फोल्डेबल होने वाली है। आप कहीं भी फोल्ड करके इसको लेके जा सकते हो। ये किन किन लोगों के लिए काम आ सकती है? जो ज़्यादातर टूर पे रहते हैं, टूर ट्रैवल वगैरह, मतलब जो आजकल हमारे यूट्यूबर्स हो गए, यूट्यूबर्स वगैरह जो ज़्यादा टूर पे रहते हैं, जिन्हें कपड़े वगैरह धोने और छोटे मोटे आइटम धोने के लिए चाहिए होती है, तो बहुत बढ़िया ये वॉशिंग मशीन होने वाली है। और ज़्यादा महंगी भी नहीं है, बहुत सस्ती वॉशिंग मशीन ही होने वाली है। आपको अगर ये खरीदना है, नंबर और वेबसाइट फ्लैश कर रही है, जल्दी जल्दी कॉन्टैक्ट कर लो। और बढ़िया क्वालिटी की होने वाली है। अदर क्वालिटी भी आती है इसमें, लेकिन हमारे पास जो रहती है वो सारी बढ़िया क्वालिटी वाली चीज़ें रहती हैं। बाकी प्रोडक्ट अच्छा होने वाला है, मैंने खुद यूज़ करके देखा है और प्रोडक्ट यूज़ में बहुत बढ़िया होने वाला है, पोर्टेबल होने वाला है। और मैं ट्रैवल वगैरह भी करता हूँ तो मेरे लिए तो बेस्ट है ये। जो भी लोग ट्रैवल करते हैं उनके लिए ये बेस्ट होने वाला है प्रोडक्ट। बाकी खरीदना है, नंबर और वेबसाइट फ्लैश करिए, जल्दी जल्दी कॉन्टैक्ट कर लो आज और ले जाओ। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड शेयर जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गॉड ब्लेस यू ऑल।